मेरी कोई सी वीडियो उठा लो अगर मैंने किसी को गाली दी हो तो। भाई जब मेरे इस चूतिया दोस्त का ब्याह होगा। कुत्ता को कुत्ता पैन चोट भाग। चलो कोई बात नहीं यार, गलती सबसे होती है, कम से कम थारा भाई बच्चे तो नहीं बिगाड़ रहा। क्या चाहिए तेरे को पार्टी में? यो हिमांशु, थारा भाई हिमांशु 2 बीड़ी का मंडल पी जाएगा आज। अच्छा। हमारा भाई ऋतिक आज 3 बियर पिएगा। हाँ भाई चढ़ा दे झाड़ पे, बना दे इन्फ्लुएंसर ऑफ द ईयर। अच्छाई का झंडा लहराने से पहले ना खुद का पिछवाड़ा साफ कर लिया करो। क्या कर रहा था? वीडियो बना रहा था ना, तो हम क्या नुक्कड़ नाटक कर रहे हैं? ना सर है ना पैर है, चौधरी बना दो बस।